अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गंदम में हार्वेस्टर कब चलानी चाहिए, यानी गंदम किस स्टेज पे हो, कितनी पकी हुई हो और उसमें हार्वेस्टर चलानी चाहिए। आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ और दिखाने वाला हूँ बिल्कुल आसान और सादे अंदाज में, समझ आने वाले में कि हार्वेस्टर गंदम में कब चलानी चाहिए। तो ये मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ, ये यहाँ पे दो प्लाट एक जैसे हैं, ये आप देख सकते हैं। एक प्लाट जो है वो हमने चावल के बाद लगाया था, जो कि बिल्कुल पक कर तैयार हो चुका है, ये वाला। अब इसके सिट्टे देखें आप ऊपर से गौर से, इसके तमाम के तमाम जो सिट्टे हैं वो ऊपर से झुके हुए हैं। तो ये सबसे अहम निशानी है गंदम के पक कर तैयार होने की। जबकि साथ में जो दूसरा प्लाट है वो हमने कपास के बाद लगाया था। ये वाला प्लाट जो है ये हमने कपास के बाद लगाया था। इसके जो सिट्टे हैं वो अभी तक झुके नहीं हैं। अब आप गौर से देखें तो ये देखें, अभी इसमें कुछ सब्ज़ भी हैं, ठीक है। और ये जो सब्ज़ सिट्टे हैं ये बिल्कुल सीधे खड़े हुए हैं, और जो कुछ थोड़े से भूरे हो गए हैं वो थोड़ा थोड़ा झुक रहे हैं। गंदम को हार्वेस्टर करने का ये बिल्कुल आसान तरीका है। मॉइस्चर चेक किए बगैर, नमी चेक किए बगैर, कोई भी मतलब के साइंसी तरीका इस्तेमाल किए बगैर, सादा सा जो तरीका है वो ये है कि जब आपके सिट्टे गंदम के झुक जाएं ऊपर से, आपकी गंदम कटाई के लिए तैयार है। और जब वो ऊपर से झुके ना, खड़े हों, तो आप गौर करेंगे तो वो नमी होगी उसमें, पौधे अभी तक सब्ज़ होंगे, कुछ सिट्टे भी सब्ज़ होंगे, कुछ थोड़ा सा तना भी सब्ज़ होगा, इसीलिए वो कटाई के लिए अभी तैयार नहीं है। तो उम्मीद है कि ये कोशिश आपको अच्छी लगी होगी। अपना ख्याल रखें और अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।